दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आप सभी का आज के मौसम समाचार में। आपको बता दें मौसम को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही। देश भर में मतलब मौसम का मिजाज, राज्यों में होगी भारी बारिश। जाने देश भर के मौसम का ताजा हाल और मौसम को लेकर क्या है आईएमडी का पूर्वानुमान। इस वीडियो में हम आपको फुल डिटेल के साथ समझाएंगे और आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें और मौसम की डेली अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस कर दें। आपको बता दें चक्रवाती तूफान मैंड्यूस के आ जाने से कई राज्यों में मौसम का मिजाज बदल गया है। देश में कई बारिश तो कई बर्फबारी से लोग परेशान हैं। आपको बता दें भारत में अब कड़ाके की सर्दी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया, लेकिन अभी भी कुछ राज्यों जैसे दिल्ली एनसीआर में कपाने वाली सर्दी नहीं पड़ रही है। इसके लिए यहाँ के लोगों को कुछ दिन तक इंतजार करना होगा। आपको बता दें दिल्ली में भी कपाने वाली सर्दी शुरू होने में काफ़ी समय है, लेकिन सुबह और रात के समय दिल्ली वासियों को मोटे कंबल की ज़रूरत पड़ने लगी है। लेकिन वहीं दिन के समय अभी भी इतनी ठंड महसूस नहीं हो रही है, क्योंकि दिन के समय काफ़ी तेज़ धूप निकलती है। आपको बता दें अगर दिल्ली के तापमान की बात करें तो आज दिल्ली का अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जा सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दिनों में दिल्ली में कोहरा छाए रहने की संभावना है। यह भी बताया जा रहा है कि दिल्ली एनसीआर में आज तेज हवाएं हो सकती हैं। ऐसी स्थिति में प्रदूषण में गिरावट देखने को मिल सकती है। आपको बता दें मौसम विभाग ने वर्षा की चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि तमिलनाडु, दक्षिणांतक कर्नाटक और दक्षिण तटीय आंध्र प्रदेश और केरल में अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है और इसके बाद इन क्षेत्रों में वर्षा की गतिविधियों में कमी आएगी। आपको बता दें कि यह जानकारी भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने अपने ट्विटर अकाउंट पर जारी की है। आपको बता दें हल्की बारिश की गतिविधियों महाराष्ट्र के कुछ इलाकों में देखने को मिल सकती हैं और साथ ही मुंबई में आज बादल छाए रहने की संभावना है। यह भी अनुमान है कि मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। आपको बता दें पिछले कुछ दिनों से दक्षिणी राज्यों में चक्रवाती तूफान मैंड्यूस ने मौसम की स्थिति को बदल कर रख दिया है। मौसम विभाग की माने तो आज चक्रवाती तूफान मैंड्यूस के चलते तमिलनाडु और इसके आसपास के क्षेत्रों में गरज चमक के साथ अच्छी बारिश होने की संभावना है। यह भी अनुमान लगाया जा रहा है कि यह बारिश आने वाले कुछ दिनों तक लगातार जारी रहेगी। मौसम विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में बादल छाए रहने की संभावना बताई गई है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।